रथ खଳାରେ तीन रथर दुआर बेढ़ा निर्माण चली बता कनारे फिता संजोग सह दुआर बेढ़ा और चंद्रशाली ପାଇଁ कना कटा हेबा परे सेथिरे चांदी फिता सिलाई कार्य जारी रही। सेहीपरि तीन रथर बेदी पार्श्व भागरे पटा पड़िबा, रथ कलशरे चांदी पात संजोग हेबा, नाटगोड़े रंग कार्य आदि चालू रही। यासह तीन रथर कोणगुज पटा गुजरे रंग सह रथ पार्श्व देवादेवी नर्तकी शिखर तंबू इत्यादि रे रंग कार्य मध्य जारी रही। महारणा सेवक माने तीन रथर दुईटी लेखाएं 20 फुटिया 8 आंसी घोड़ा ईश निर्माण सह सेथिरे दुईटी लेखाएं बिंध कार्य शेष करिसेंती। एथिसह तीन रथरे बसिला धूली दंडा। तीन रथ महारणा सेवक माने आज तीन रथर प्रभाव फिटिंग पाई बेदी पछभाग 14 नाहकारे दुईटी लेखाएं धूली दंडा फिटिंग करिसेंती। चित्रकार सेवक माने आज तीन रथ को दुआर बेढ़ा उठिबा पाई 24टी नाटगोड़र देखाई रूपरे रंग चित्र शेष करी जोगाई देबा सह तीन रथ कलशरे पद्म पाखुड़ा रंग चित्र शेष करिसेंती। एथिसह तीन रथर घोड़ा सारथी रथर बाह्य अंश सह हंस पटा पार्श्व देवादेवी इत्यादि रंग कार्य मध्य जारी रखिछंती। दरजी सेवक माने तीन रथर घेरा कना प्रस्तुत शेष करी पोटल कना कटिंग शेष करी सेथिरे चिकण जरी लेस फिटिंग जारी रखिछंती। सेहीपरि दोलबेदी स्थित अस्थायी कमारशाଳରେ ओझा सेवक माने तीन रथर दुआर बेढ़ा पाई ध्वजबता कंटा घोड़ा सारथीक पाई बागुआ कंटा शेष करने सह पोटल कंटा निर्माण मध्य जारी रखिछंती। तेबे आसंता 7 तारिख रविवार हेउछि प्रसिद्ध गुंडीचा बा रथ यात्रा। ब्यूरो रिपोर्ट ONA खबर।